वेलकम टू द चैनल ऑफ ब्रेन बूस्ट। आज हम आपको लैन केबल बनाना सिखाएंगे। लैन केबल या फिर कैट6 केबल बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक कनेक्टर की आवश्यकता होती है। ये D-Link का है हमारे पास, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं इसे। ये होता है कनेक्टर। अभी हम आपको इसको तैयार करके दिखाएंगे और इसे नेट भी चलाकर आपको दिखाएंगे। इसकी सहायता से हम तार को कुछ इस तरह से छील लेंगे और उसके बाद हम इस वायर को